कहते हैं ना दोस्तों, सामान खरीद लिया लेकिन सामान का इज्जत करने नहीं आता है। तो वैसा ही इस मोटर के साथ हुआ है। देखिए, धूल मिट्टी से भरा पड़ा हुआ है और अंदर नमी जाने की वजह से शॉर्ट हो गया और भला अच्छा मोटर खराब हो गया। इसका मुख्य वजह है जहां तहां वॉशिंग मशीन रखने पर आप ये देखें कि जहां आप रख रहे हैं वो सूखी और नमी रहित सतह हो, जिससे आपका सामान लंबे समय तक साथ दे, क्योंकि इन्हें खरीदने में काफ़ी जतन करना पड़ता है। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें। हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।